जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल जीके एक्सप्लेन बाय प्रकाश में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में टॉप 30 क्वेश्चन जीके का साइंस के करने वाले हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में ज़रूर देखने को मिल सकते हैं। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, सब प्रश्न पूछा हुआ है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। पहला प्रश्न है कि हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया था। तो हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया था? राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ब्रिकवेट ने किया था हेलीकॉप्टर का आविष्कार। रडार के आविष्कार कौन थे? रडार के आविष्कारक थे टेलर एवं यंग था। बहुत इंपॉर्टेंट है। नोबेल पुरस्कार जो अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर शुरू हुआ था, उन्होंने क्या खोज की थी? मतलब जो नोबेल पुरस्कार शुरू किया गया था अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर, तो अल्फ्रेड नोबेल ने किसकी शुरू खोज किया था? तो डायनामाइट की खोज किया था। तड़ित चालक के आविष्कारक कौन है? तो तड़ित चालक के आविष्कारक हो जाएंगे बेंजामिन फ्रैंकलिन हो जाएंगे, तड़ित चालक के आविष्कारक हो जाएंगे। चलिए आगे की ओर देखते हैं और आगे के प्रश्न क्या हैं। टीवी का आविष्कार किसने किया था? टीवी का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? जेल बेड ने टीवी का खोज किया था। एक्सरे का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो एक्सरे का आविष्कार किए थे रॉन्टेजन ने एक्सरे का आविष्कार किए थे। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो आगे की ओर चलते हैं। टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने किया था? तो टेलीस्कोप की खोज गैलीलियो ने किया था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। हवाई जहाज़ का आविष्कार किसने किया था? तो हवाई जहाज़ की जो आविष्कार किया था राइट ब्रदर्स ने किया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी राइट ब्रदर्स। गैस इंजन की खोज किसने किया था? तो गैस इंजन की खोज किए थे डेमलर ने किए थे, गैस इंजन की खोज किए थे। चलिए आगे की ओर देखते हैं। और अगला है कि परमाणु बम के जो विकास है वो किसने किया था? परमाणु बम के विकास ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने किए थे। प्रक्षेपास्त्र का विकास किसने किया था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वॉन ब्राउन ने। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला है कि हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? हाइड्रोजन बम किसके द्वारा विकसित किया गया था? जो एडवर्ड टेलर के द्वारा हाइड्रोजन बम विकसित किया गया था। लेज़र का आविष्कार किसने किया था? तो लेज़र का आविष्कार जो किया गया था ऑप्शन नंबर सी टी.एच. मेनन के द्वारा लेज़र का आविष्कार किया गया था। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? तो इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी है वो आविष्कारक कौन है? नोल एवं इरस्का ने किया था इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं मिलाया हुआ है, उसके बारे में पूछ रहा है। तो जो पेनिसिलिन की खोज किया था वो जे पार्किंसन ने नहीं किया था, बाकी जी बेल ने किया था टेलीविज़न की खोज, और जेम्स वाट ने भाप इंजन की खोज किया था, जेल बेड ने टेलीविज़न की खोज किया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, अगला है कंप्यूटर का जनक किन्हें समझा जाता है ना? कंप्यूटर के जनक समझने वाले व्यक्ति कौन है? तो कौन हो जाएंगी? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगी, बैबेज हो जाएंगे। जेम्स जो इंजन है, जेट इंजन है, तो उसका आविष्कार किसने किया था? जेट इंजन का आविष्कार किया था जो फ्रैंक व्हिटलर ने किया था। अगला है कि माइक्रोफोन का आविष्कारक किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है माइक्रोफोन का आविष्कारक? तो ग्राहम बेल के माइक्रोफोन के आविष्कारक माना जाता है। चलिए आगे की ओर देखते हैं। स्कूटर का आविष्कारक कौन है? स्कूटर का आविष्कारक कौन हो जाएंगे? तो जो ब्रॉड सा है वह स्कूटर का आविष्कारक हो जाएंगे। नाभिकीय रिएक्टर की खोज करता कौन है? तो नाभिकीय रिएक्टर की जो खोज करता होंगे इनकॉर्नी जो फर्मी है वो नाभिकीय रिएक्टर की खोज करता हो जाएंगे। चलिए आगे की ओर देख लेते हैं। वायरलेस का आविष्कार किसने किया था? तो वायरलेस का जो आविष्कार किया था किसने किया था? तो मार्कोनी ने वायरलेस का आविष्कार किया था। फाउंटेन पेन का आविष्कार कौन है? तो फाउंटेन पेन जो है वो उसका आविष्कारक किन्हें माना जाता है, ये पूछ रहा है। तो वाटरमैन है फाउंटेन पेन का आविष्कारक। निम्नलिखित में से अलेक्जेंडर ग्राहम बेल द्वारा किसका आविष्कार किया गया था? तो किसका आविष्कार किया गया था? टेलीविज़न जो टेलीफोन है ना, उसका आविष्कार किया गया था किसके द्वारा? ग्राहम बेल के द्वारा। चलिए आगे की ओर देख लेते हैं और आगे क्या प्रश्न पूछ रहा है। टाइपराइटर के आविष्कारक कौन हो जाएंगे? तो टाइपराइटर के जो आविष्कारक हो जाएंगे कौन हो जाएंगे? सोल्स हो जाएंगे। सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन हो जाएंगे? तो सेफ्टी लैंप के जो आविष्कार किया था डेवी ने किए थे।
विद्युत बल्ब के आविष्कारक की बात करें तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसलिए सभी प्रश्नों को ध्यान से देखिएगा। विद्युत बल्ब के आविष्कारक कौन हो जाएंगे, तो हो जाएंगे थॉमस एल्वा एडिसन, ठीक है। चलिए आगे की ओर देखते हैं। बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया था, बताइए। बैरोमीटर का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर जो इवांगेलिस्ट का जो टोरिसेली है ना, टोरिसेली के द्वारा बैरोमीटर का आविष्कार किया गया था। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कारक किन्हें माना जाता है, तो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कारक माना जाता है, किसे माना जाता है, एकर्ट और मौसली को माना जाता है। एलईडी जो लाइट है उसका आविष्कार किसने किया था, निकोलास ने एलईडी की क्या किया था, आविष्कार किया था। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मशीन गन का आविष्कार किसने किया था, 30वां नंबर प्रश्न है, मशीन गन का आविष्कार किसने किया था, तो जेम्स पकल द्वारा किया गया था मशीन गन का आविष्कार। और कुछ प्रश्न आपको लिए है और उसका आप लोग कमेंट में आंसर ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। पहला कमेंट कीजिएगा सेफ्टी जो रेजर है उसका कौन हो जाएंगे, इसका कमेंट करिएगा 31 नंबर प्रश्न। और 32 नंबर प्रश्न, पारद जो थर्मामीटर है उसका आविष्कारक कौन है, ठीक है। आप लोग इसको कमेंट करिएगा 31 नंबर प्रश्न, 31 का आंसर बताइएगा और 32 का आंसर बताइएगा, ठीक है। थैंक यू, धन्यवाद। और इसी तरह के और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के लिए चैनल से ज़रूर जुड़िएगा। थैंक यू।